क्या आपने कभी नोटिस किया है कि जब भी आप छींकते हैं तो आपकी आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं? लेकिन ऐसा होता है क्यों? जब भी हम लोग छींकते हैं तो हमारे चेहरे के मांसपेशियां और नसों पर तेज झटका लगता है और इस चीज को हमारे बॉडी के रिफ्लेक्स सिस्टम कंट्रोल करता है, जिससे हमारी आंखें अपने आप बंद हो जाती है। और इसका एक साइंटिफिक रीजन भी है। जब भी हम लोग छींकते हैं तो हमारे मुंह और नाक से निकली हवा 100 मील प्रति घंटे की रफ्तार से निकलती है, और अगर इस समय हमारी आंखें खुली रहती है तो इतनी हाई एयर प्रेशर के कारण हमारी आंखों को नुकसान हो सकता है।